सब्सक्राइब करें हमारे YouTube चैनल को और साथ में दबा दें बगल वाली घंटी ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। देवधारा वाटरफॉल। ये रास्ता जाता है कोरबा और चांपा को। इधर दो रास्ते हैं जिसमें से नीचे वाला संगुड़ा गांव की ओर जाता है और दूसरा जो निर्माणाधीन है वो धनपुर नगरदा की ओर निकलता है। नहर के उस पार वाले रास्ते से देवधारा वाटरफॉल की ओर जाते हैं। तो चलिए चलते हैं देवधारा वाटरफॉल की ओर और आपको दिखाते हैं वहाँ का दृश्य। यह चांपा से 25 किलोमीटर, शक्ति से 25 किलोमीटर और कोरबा से 50 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यहाँ पहुँचने के लिए गूगल मैप का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे दिया है। देवधारा वाटरफॉल जांजगीर जिला का खूबसूरत जलप्रपातों में से एक है। यहाँ एक साथ 2-3 झरने दिखाई देते हैं जो कि इस जगह को और भी सुंदर बनाते हैं। यहाँ कई लोग परिवार सहित पिकनिक मनाने भी आते हैं। इसी तरह वीडियो में लास्ट तक बने रहें। अगर आप चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
आपको ये वीडियो कैसा लगा हमारे कमेंट सेक्शन में बताएं और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें।